अंदर की नमस्कार मरी मुस्लिम सोदर वी रिप्रजेशन इव जी मरी को वाक्य वाल मनोभाव दिन फीलिंग्स अंटी रिप्रजेशन रूप में इव जी वीट ने राष्ट्र प्रभुत् केन्द्र प्रभुत् पंपमन अड़ी वी इन जिला कलेक्टर गार अदे विधि गवर्नमेंट रिप्रजेशन पंपनी मे अंदर और ये जायज़ औलाद नहीं है, नाजायज़ औलाद है, तभी तो उस आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी कर रहे हैं। हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी दुनिया को अमन, मोहब्बत और सलामती का पैगाम दिया है और इस्लाम जब तक दुनिया कायम रहेगी इस्लाम रहेगा, हम रहें न रहें, लेकिन आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची तालीमात सुबह क़यामत तक पूरी दुनिया को दावत देते रहेंगी अमन की, सलामती की, मोहब्बत की। और आज उसी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामोस और इज्जत के लिए हम लोग यहाँ पर जमा हुए हैं। अरे हुजूर के बारे में जो गुस्ताखी करी है वो जो लेडी, आज तक उसको अरेस्ट नहीं करे, ये बड़ी शर्मिंदगी की बात है हमारे ऊपर और हमारे गवर्नमेंट के ऊपर भी शर्मिंदगी की बात है। इंसान पूरी दुनिया के अंदर इतना गलाटा हुआ है तो उसके ऊपर अभी तक अरेस्ट नहीं करे, उसको रोड पर आगे इतना एक हो रही है, एक औरत को इन्हों अरेस्ट नहीं कर सक रही, इसके बारे में हमने खुद समझ के बाहर है के लिए हुकूमत से गुजारिश है कि इसे जल्द से जल्द इसे फांसी की सजा सुनाना चाहिए। लेडी एंड ऑल्सो अनदर पर्सन विदाउट एनी मैनर ऑफ राइट हैव स्पोकन इल ऑफ आवर होली प्रॉफिट व्हेन द एंटायर कंट्री हैज बीन लिविंग in a congenial atmosphere with a lot of peace except a few stray incidents which are occurring, there was no need for this lady to utter all those words against our holy prophet. Even in the Quran also I have come across lakum dinukum ulia din, which means you practice your religion, we practice our religion. When such BJP or to which party which the spokesperson has is affiliated should have disowned immediately and should have immediately condemned, but they enjoyed it, they kept quiet. Finally when countries like Qatar, Kuwait, Oman, they raised to the objection the occasion, and when they protested, when the photos of our prime minister Mr. Narendra Modi ji were affixed to the garbage bags by affixing chappals, then they started condemning. They did not condemn, they just suspended her. Why, if at all the government had the intention, nothing had prevented the government immediately on hearing these words, the government should have sumo to got a case registered against that lady, which the government has failed to do. Even after so many days they have not bothered to arrest her. And day before yesterday I was reading in a paper also, in a news item, wherein they have said that Nupul Sharma is not available. Where she is, it's not known, because Bombay police has gone there with a 41 CRPC notice. So this is the state of affair, and all these acts are being done in order to pave a way for her to secure a bail, saying that she has not indulged in any act. And till date that lady has not at all apologized also, though several Muslim countries have raised to the occasion, though several FIRs has been registered, the investigating agencies have not bothered to arrest that lady. So my earnest appeal with the investigating agencies, including the government of India, to immediately arrest her, to set the law in motion, and to form a separate court for prosecuting her, because it is not the question of our country alone, it is not the question of Indian Muslims alone, it is the question of entire world, Muslims of the entire world. Therefore separate court is to be formed, and immediately a fast track court is to be formed, and in that only the trial should take place, and she should be punished. Shukriya. Hum logon ke jaane maale chale jaye, hamari izzat aabru chale jaye, magar ek aisi cheez hai ki hum zindagi mein jab tak zinda hain, hamari naslein zinda hain, ye ek aisi cheez hame kabhi bardasht nahi hogi, na aaj hai ना कल होगी,
न कल थी। इस एहतजाज के लिए हम लोग यहाँ पे जमा हुए हैं, ये बताने के लिए कि हम किसी मज़हब के ख़िलाफ़ नहीं हैं। ये कोई हमारा जो यहाँ पे गैदरिंग है, कोई एक मज़हब, चाहे हिंदू हो, ईसाई हो, कोई और मज़हब, उसके ख़िलाफ़ बिल्कुल नहीं है। हम वो हर एक शख्स जो हमारे आका हज़रत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुस्ताखी करे, उसको हम कभी बख्शने वाले नहीं हैं। उसके ख़िलाफ़ एहतजाज करेंगे लॉ ऑफ द लैंड के हिसाब से। हम रिस्पांसिबल सिटीज़न हैं, हम लॉ अपने हैंड में नहीं लेंगे। कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस और राइट्स जो हमको मिले हैं, उसी के प्रोविजन में आज हम उसी फ्रेमवर्क में हम एहतजाज कर रहे हैं। माँ नुपुल शर्मा ने आई एम असभ्यक माँ मोहम्मद प्रॉफिट पैन चप्पनंदुकोसम ప్రపంచం వ్యాప్తంగా ఆ అమ్మకి ఉరి ఇవ్వాలని డిమాండ్లు వస్తున్నాయి. కానీ మా భారతదేశ నరేంద్ర మోడీ గవర్నమెంట్ అస్సలు ఏం పట్టించుకోవడం లేదు. ఇంతవరకు సిగ్గుచాటంది ఆ అమ్మకి ఇంతవరకు అరెస్ట్ చేయలేదంటే చాలా మాకు బాధ అవుతూ ఉండదు. ఈరోజు ప్రతి ఒక్కరూ పని పాట ఇడిచిపెట్టి మహమ్మద్ ప్రాఫిట్ కోసం ప్రాణ త్యాగాలు ఇచ్చే కోసం కూడా సిద్ధంగా ఉన్నారు. కానీ ఆ అమ్మ చేసేది ప్రవర్తన మంచిది కాదు. నుపుల్ శర్మని నవీన్ జిందాల్కు నేను కూడా ఖచ్చితంగా వాళ్ళిద్దరిని కఠినమైన శిక్ష వేయాలి, వాళ్ళు ఉరి ఇవ్వాలని నేను డిమాండ్ చేస్తూ ఉన్నాను. ఈరోజు నాకు ఇచ్చినందుకోసం ధన్యవాదాలు మా పెద్దోళ్ళకి. శర్మకి ఎందుకు అరెస్ట్ చేయడం ప్రభుత్వానికి డిమాండ్ చేస్తున్నాము. మా పోలీస్ అధికారులు, బాంబే డీజీపీ, ఢిల్లీ డీజీపీ, ఎస్పీ గారు వెంటనే అరెస్ట్ చేయాలి. మన మీడియాలో పరారని వచ్చింది. ఎందుకు పరారవుతుంది? చిన్న ఘర్షణ ఇస్తారు, అరెస్ట్ డిమాండ్ అంటారు. మీరు చిన్న ఏమైనా యాక్సిడెంట్, ఇది చాలా అవమానము. మాకు చంపండి, ముందు పోతాం. మా ప్రవక్తకి వ్యతిరేకంగా మేము భరించలేము, ప్రాణాన్ని ఈయనకి సిద్ధంగా ఉన్నాము. నేను బీజేపీ మోడీజీకి, అమిత్ షాకి రిక్వెస్ట్ చేస్తున్నాను, వెంటనే అరెస్ట్ చేసి ముస్లిం మనోభావాలను భంగం కలిగించే అనుచిత వ్యాఖ్యలు నుపుణ్ శర్మని బర్త్రప్ కాదు పార్టీకి అరెస్ట్ చేయాలి. అరెస్ట్ చేసి జైల్లో రిమాండ్ చేయాలి. ఇంకొక రాజకీయ నాయకులు ఎవరు చెప్పుడు. నేను ఇమామ్ కాసిం మస్జిద్ అధ్యక్షుడి తరఫున జరుపుతున్నాను. ఈ అమ్మ చేసిన వ్యాఖ్యలు మీడియా ద్వారా చూస్తున్నాం. మా మీడియా సోదరులకు చెప్తున్నాను, మీరు కూడా మీ తరపు రాయండి. చిన్న ఏమైనా యాక్సిడెంటే రిమాండ్, ఏమైనా దొంగతనం అది రిమాండ్. ఇంత పెద్ద ప్రపంచ జీవితాన్ని ఆమె చెప్పడానికి ఎవరు హక్కు ఉంది? ఇంకొకటి, లాస్ట్ ఆఖరిలో ఒక పార్లమెంట్ అసెంబ్లీలో చట్టం తేవాలా? నేను వార్తలు వచ్చినాను, వచ్చింది, అందరూ చూస్తారు. మా ముస్లిం సోదరులు, హిందువులు, మతాన్ని చట్టాన్ని పోల్చరాదు. ఏ రాజకీయం కానీ, ముస్లిం హిందూ కానీ, పార్లమెంట్ అసెంబ్లీ పాస్ చేయాలా? ఏమైనా సమస్య ఉంటే ఎమ్మెల్యే మంత్రి సమస్య గురించి మాట్లాడా, కానీ మతాన్ని దాన్ని రాజకీయాన్ని పోల్చరాడు. కొత్త చట్టం తెస్తే మా ఇండియా సెక్యులరిజం బాగుంటుందని విజ్ఞప్తి చేస్తున్నాం. నా పేరు ఇస్మాయిల్, మాజీ జిల్లా ఒకటి మెంబరు. అందరికీ ఈ అవకాశం నుంచి అందరికీ నేను కృతజ్ఞతలు తెలుపుతూ సెలవు తీసుకుంటున్నాను. నమస్తే. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تُقَدِّمُوا بَيْنَ يَدَيِ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَرْفَعُوا أَصْوَاتَكُمْ فَوْقَ صَوْتِ النَّبِيِّ ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معادن الجود والكرم واله بارك وسلم اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ قران تو ایمان بتاتا ہے انہیں ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ برادران ملت اسلامیہ آج ہم اور آپ اس مقام پر جو جمع ہوئے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کے لیے جمع ہوئے ہیں. ہمارے ملک ہندوستان جو خواجہ کا ملک ہے, اس ملک میں کچھ
ऐसे शरपसंद अनासिर सामने आए हैं जिन्होंने हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है। मुसलमान हिंदुस्तान का हर जुल्म बर्दाश्त कर सकता है। हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी जान, माल, इज़्ज़त, आबरू हर चीज़ से बढ़कर हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। हम जब कभी हमारे आका की शान में कोई गुस्ताखी करेगा तो हम हरगिज़ हरगिज़ उसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान ये है, जिस दौरे जहालत में औरत को एक खिलौना बना लिया गया था, जिंदा बच्चियों को दफन किया जाता था, औरतों को बेचा जाता था, ख़रीदा जाता था, उस दौरे जहालत में हमारे आका करीम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे दुनिया को एक पैगाम दिया कि माँ के ख़दमों के नीचे जन्नत है। जिन्होंने औरतों को इज़्ज़त अता फरमाई, औरतों का वक़ार भी इस्लाम ने बताया, आज उसी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में ऐसे भद्दे कलिमात कहे जाते हैं और एक कहने वाले हराम के जने हैं जिन्होंने जिनके असल में ख़ता है और ये जायज़ औलाद नहीं है, नाजायज़ औलाद है, तभी तो उस आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी कर रहे हैं। हमारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी दुनिया को अमन, मोहब्बत और सलामती का पैगाम दिया है और इस्लाम जब तक दुनिया कायम रहेगी इस्लाम रहेगा, हम रहें न रहें, लेकिन आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची तालीमात सुबह क़यामत तक पूरी दुनिया को दावत देते रहेंगी अमन की, सलामती की, मोहब्बत की। और आज उसी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामोस और इज़्ज़त के लिए हम लोग यहाँ पर जमा हुए हैं। ये बात हमें बताने की ज़रूरत नहीं है कि इस मुल्क के लिए हमारे आबाव अजदाद ने क्या क्या कुर्बानियाँ दी हैं। आज़ादी के जंग में भी कुर्बानियाँ दी, अपने जानें लुटाई और जो है उसके बाद भी जो है जब जब ज़रूरत पड़ी हिंदुस्तान को मुसलमानों, हिंदुस्तान जो मुल्क है एक जिस्म की तरह है और इस जिस्म में मुसलमानों का जो हिस्सा है वो दिल की तरह है, अगर कोई दिल पर हमला करेगा तो कोई पूरा जिस्म सलामत नहीं रहेगा। इसी तरह कौम मुस्लिम पर अगरचे हिंदुस्तान में इस तरह के जो है तकलीफ़ पहुँचाने वाले बातें की जाएंगी और हमें जो है हम पर जुल्म और जबर किया जाएगा तो मुल्क भी सलामत नहीं रहेगा। हम ये दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क को सलामत रखे, हम मुल्क की तरक्की और मुल्क की तरक्की में हम हिस्सा लेकर हम मुल्क के वफादार बनकर इस मुल्क में ज़िंदगी गुजारने वाले हैं, ज़िंदगी गुजारते रहेंगे इंशाल्लाह। यार जिंदा सोहबत, बाकी फिर कभी इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी तो तफसीलन गुफ्तगू होगी। मैं अरे हुजूर के बारे में जो गुस्ताखी करी है वो जो लेडी आज तक उसको अरेस्ट नहीं करे, ये बड़ी शर्मिंदगी की बात है हमारे ऊपर और हमारे गवर्नमेंट के ऊपर भी शर्मिंदगी की बात है। क्यों, वो तो दूसरों के बारे में मामूली एक इंसान को दो गालियां दिए तो 10 मिनट के अंदर पुलिस स्टेशन के अंदर डाल रही, पूरे हिंदुस्तान पूरी दुनिया के अंदर इतना गलाटा हुआ है तो उसके ऊपर अभी तक अरेस्ट नहीं करे उसको, ये समझ में नहीं आ रहा हिंदुस्तान गवर्नमेंट क्या कर रही क्या नहीं समझ में नहीं आ रहा इसके बारे में। हमें तो बहुत अफसोस है मुस्लिम्स को लिए, यहाँ इतने मुस्लिम्स इतने हिंदुस्तान में जाना गंवा रही, कैसा जा रही, इतना ये हो रही, हमें रोड पर आगू इतना ये हो रही, एक औरत को इन्हों अरेस्ट नहीं कर सक रही, इसके बारे में हम ना खुद समझ के बाहर है। अगर मई हो या ये हो कोई एक बात भी अगर कोई हुकूमत के बारे में हो, किसी के गैर कौम के बारे में हो, हमें एक अल्फाज यूज़ करेंगे ना 10 मिनट के अंदर उसे FIR बुक करके कोर्ट के अंदर जेल के अंदर डाल देती है। इन इतना हंगामा होने के बाद भी इसे अरेस्ट नहीं कर रही हूँ क्या, इसका मतलब क्या है, हम ना समझ में नहीं आ रहा है। हमारा भी वतन है, हमें यहाँ का आधार कार्ड है, हमें वतनी है, हमारा जान, हमारे दादा परदादा सब यहीं पैदा हुए, यहीं मरिया है, इनको इतना बढ़ावा देने का मतलब क्या समझ में नहीं आ रहा है हुकूमत के लिए। इसके लिए हुकूमत से गुजारिश है कि इसे जल्द से जल्द इसे फांसी की सज़ा सुनाना चाहिए। अगर कोई हमारा आदमी में से गलती करे तो उसे भी सजा दो, हमें कोई इसे एतराज़ नहीं है, लेकिन तुम्हें इतना बढ़ावा क्यों दे रही है इसे समझ में नहीं आ रहा। एक औरत के लिए तुम पूरे हिंदुस्तान को बर्बाद कर रही हो, तुम्हें ये सोचना चाहिए हुकूमत को, पोलिटिकल लीडर को सोचना चाहिए कि एक औरत के लिए पूरे हिंदुस्तान बर्बाद करते, कितने जाना जा रहे हमारे बच्चों के, कितने बच्चे जा रहे घर गिरा रही तुम्हें, आज क्या मकसद से घर गिरा रही बोलो, कौन आगे मीटिंग में बात कर रहा है उसका घर गिराते बुलडोजर रख के, कैसी हुकूमत है, जमहूरियत है, सबको बराबर हक चाहिए, यहाँ क्या रैली नहीं कर सकते, मेमोरेंडम नहीं दे सकते हमें, अगर रैली करे उसका घर को जाओ बुना दे उसे बुलडोजर से गिरा में, ये कैसी ज़बरदस्ती तुम्हारी। अब तुम जितना तुम्हारा हक है हिंदुस्तान में उतना हमारा हक है, हमारे दादा परदादा सब यहीं लड़ी हैं आज़ादी के लिए और यहीं दफन हुए और हमें भी यहीं दफन वाले हैं, जितना उनको हक है उतना हमारा भी हक है। इसके लिए हमें गुजारिश है, हुकूमत से गुजारिश है, ऐसा हमें करना बोले तो कब किस कर सकते थे, हमें ऐसा हुकूमत को हाथ में नहीं लेना चाह रही। इसके लिए तुम लोग फौरन उसे अरेस्ट करके उसे जेल में डाल के उसे फांसी की सजा सुनाना हमारा ये डिमांड है, हम सबसे यही गुजारिश है। इन्नी आसक्तिकर वार्तल कोसम आधोनी टाइम्स न्यूज़ चैनल नु सब्सक्राइब चेसुकोंडी।